गाइस हमारा जो पुराना फ्रिज है हम उसको लगा रहे हैं। पर यहाँ तो आने का भी नहीं हो। हाँ जगह देखिए गाइस नन्ही का भगा दी। एंट्री होगी ना शुरू हो जाएगी एकदम। अब अभी अभी तो दुकान बना रही है। कपड़ा मारना वाला है। क्योंकि थोड़ा ही मारना सब बड़ा है इतना आ गया ओ कहाँ गए थे? इस देश का माल था है बहुत साल चला गया है तो मैंने बहुत बुरी बात है। ये गड़ जाओ तो किसी बाकी गड़ जाए फिर उसकी गाड़ी का करवा सकता है उसे है क्या करो गाड़ी में मॉडल ना यार मैंने बता दिया वहाँ खड़ी कर गया आपके लिए दिखा देते हैं क्या ग्राउंड में खड़ी कर देते हैं ठीक है रोटी खा के चल तो बड़ा डबल डोर है ना नहीं नहीं आ रहा तो उसमें दिख रहा ना बच्चे में वो सामान नहीं मिलेगा कहीं भी नहीं एक का मिला वो तो वहाँ भीड़ इतनी लोग बड़ी होगी अपनी गाड़ी हो क्या कहाँ से बाजार में यो बॉक्स ये क्या है किलो उसकी दुकान में बहुत भीड़ है वहाँ हाँ नहीं समझ लग रहा जगह नाम देख लियो कहीं बंदा और ऐसे इधर मारो ना ना इतना तो चाहिए हो क्या नहीं मैं कहीं से इंगे मारा संदूक में देख ना ना थोड़ा कर रखेंगे ना डेंट ना लगा नहीं उसमें थोड़ा कर रखेंगे फिर एक बस काम रहेगी सफाई थोड़ा कर रखेंगे ये नहीं पीछे नहीं करने पूरा का पूरा बस इसका रिबन खोल पहले यहाँ वो तो दिखा हाँ ऊपर चढ़ाने की और गाइस सफाई हो चुकी है। अब हम नया फ्रिज रख रहे हैं यहाँ तो और रखी ये पुराने फ्रिज को हम बाय बाय करेंगे। ये हमारा नया फ्रिज है ये क्या कर रही है अब हमने सफाई कर दी है। अब देखते हैं खोल वो रिबन काटने के पैसे कितना होता है 500 तो कम से कम है। गाइस वो पीछे मम्मी खड़ी है वो थोड़ा गांव की है थोड़ा इसलिए ऐसे बोलती है। गाइस बुरा मत मानना आप। ये सारे कर दो इतना सुना अरे स्क्रीन पे उसमें स्क्रीन पे स्क्रीन देखते हो यार आने का नहीं है तो आराम से लेगा नहीं तो हो मैं कह रहा स्क्रीन चेक करो देखनी है चेक कर लो वो तो यार बता रहा है वहाँ दूसरा सारे स्क्रीन डाल दूँगा चलो ना बॉस का चलो बैठाओ नीचे से खाना और ज़्यादा खाओगे ठीक है ना एक बार पीछे करो यहाँ से ना ट्रे पर ट्रे से करो ट्रे
एक मिनट वहीं रखो। अब इसमें देख लो इसकी यूज करेंगे। कपड़ा मारिए, कपड़ा मारिया तो थोड़ा दूर हटा दे। कपड़ा किचन से ले आओ। अरे ऐसा नहीं मारना, अंदर तो नया है। पापा जी कुछ नहीं है पापा मैं सलाम लूं। देखिए गाइस मेरा नया फ्रिज आ चुका है। इसे मैं आपको अंदर से दिखाऊंगी, अंदर से किस तरह का है। वो तो निकाल लो तारे इसके, कहाँ लगाओगे? क्या जी? तारे कहाँ से पीछे नहीं है तार? है? हाँ, अरे सब मुश्किल है। पानी छोड़ दो। छोड़ दे भाई। पापा हाँ इसे मैं अपना बना लूं। हाँ बना ले। ये मेरा पतंगा। इसमें क्या? इसमें लगा दो। पहले इसे सेट बनाना पहले बताओ। इनको ना रख दियो। इनको रख दियो। इनको रख दियो। ओके। आवरीन, आवरीन, इधर आ, इसे पकड़। आने वाली। कैमरे को पहले का आराम था वो। पक्का। हाँ आराम। ये गत्ते मेरे घर में लगेंगे। ठीक है? मेरी मदद करेगी ना? सबको ले लिया। तुम्हें नहीं है मेरे घर में। देखे जगह बच गई। पापा अरे मैं इसको घर बना रही हूं ना। नहीं इन्वर्टर में रहेगी पहले तो। देखो पिक्चर प्ले इसमें होगा। कपड़ा कपड़ा रखियो इसमें कपड़ा। क्या भी नहीं चलता है वो। चलता नहीं। मैं भी कलर करूँगा। इधर कर लो ना थोड़ा सा। नहीं तो ऊपर डाल दो। और थोड़ा थोड़ा बस ऊपर बस। नहीं नीचे इसके अंदर डालेगी इसी के अंदर। रुक जाओ, अभी ऑन ना करियो। ना थोड़ी देर सीधा रहने दो ना फिर इसको। अरे इसको इधर ढाके अभी हम लाए ना सर, क्योंकि तो गैस वो ऊपर नीचे हो ना। कौन है? कोई आया है देखी? वो है, वो है। पापा हाँ मैं पापा से मैं चले जा रही हूं। हाँ ले जा। घर बना लूंगा। ले जा। ले जाऊंगी तुम्हारा। ऊपर रख देना ऊपर। अरे गत्ते को लिटाना, ऐसा लिटाना गत्ते को, उसे मोड़ दो। पापा मैं भाग लूंगी। ले जा। अरे ऐसे खोल दो ना सर। लगाने के लगे हम। खेल ले गया। हां जाने जाओ नीचे जाओ। नीचे सीखनी है, इसे ऊपर ले जा लेते हैं। हाँ ले जाऊँगा। तो अभी अभी ले जाओ ना, इससे भी गई अरे ऐसे खोल दो ना, इससे क्यों है? मोड़ दो सर, फाड़ दो ना। ऐसे मोड़ दो। नीचे तुझे को है ना? ऐसे मोड़ दो। अम्मी ऊपर बैठा के भीग देना। यानी आपकी बात। ना नीचे इधर खड़ा कर दो। नीचे चलो नीचे ले जा लो। नीचे क्या करेगी तू उसका? तो इससे खेल लेना। तेरा कचरा बड़ा सारा भर दे सब पन्नी ढक दो। अपने गाइस से बात कर लेते कैसे हो? हैं। देखिए गाइस मेरा नया पेज, ये रहा मेरा नया पेज और ये रहा मेरा पुराना पेज। ए गैस। और ये रही मेरी मम्मी जो सफाई कर रही है। मेरा ना ले लिए कहीं कहने कि भाई इन्होंने कल से कपड़े पहनने में कौन सा सस्ता सा ले लिया हमने? फ्रिज के पीछे करना इसलिए लेना है? चल ठीक है। उसे कट कर के दोबारा तो ले लो। लो मैं नीचे झुक रही हूँ। लो ये मेरा पुराना फ्रिज, ये मेरा पुराना फ्रिज है और ये हाँ, मेरा ये ना। न्यू फ्रिज है। और मैं आपको ये खोल के दिखाती हूँ। क्या? छोड़ दो। देखिए गाइस, उसके लिए देखिए गाइस अंदर से ये कितना प्यारा है। मुझे बता दो ना। हाँ अच्छा है, बहुत सुंदर है, बहुत सारे स्पेस है। ब्यूटीफुल। गाइस कमेंट करना, कमेंट करके बताना कैसा है। और ये नीचे से है गाइस, ये नीचे बस से बस ले रोटी दे दो, जाओ ना भूख लग रही। गाइस
गाइस बुरा मत मानना, ये थोड़ा गांव के लोग ऐसे ही ऐसे गाँव बोलते के हैं। गाइस ये अंदर से देखिए कितना सुंदर है, कितना क्या ब्यूटीफुल बता रही, गाँव के बता रही। है। गाइस कमेंट करके बताना मेरा फ्रिज कैसा लगा गाइस। ओके गाइस, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो। ओके बाय। चप्पल भी गिल्ले हो रहे हैं, ये भी गिल्ले।